फ्लूटिक इंजन के अंदर इसका साउंड आ रहा है कुछ इस तरह से। गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। स्टार्ट करो, गाड़ी स्टार्ट कर। मैंने टैफिट कवर खोला हुआ है, इंजेक्टर को ऊपर से सेट कर दिया है। टक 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 की आवाज़ है। टक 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 की आवाज़ है, देख सकते हैं। ऑयल बराबर चढ़ रहा है। ऐसा लग रहा है इसके रॉकर आवाज़ कर रहे हैं, लिफ्टर, मगर लिफ्टर तो न्यू डाला हुआ है। हम एक बार इसको फिर खोलते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। अगर आप लोग के नॉलेज में अगर कुछ आ रहा है कमेंट करके बताएं। दिखाई ना चल, ठीक है।